गाइस यार चलो बारी बारी से इस चीज के साथ में एक्सपेरिमेंट शुरू करते हैं और फिर देखते हैं कि ये जो चीज है ये कब तक हमारा साथ निभा पाती है। तो गाइस यार ऐसे में ही एक भाई का कमेंट था कि भाई आप क्या करो, आपके पास ट्रैक्टर के टायर तो है ही है, क्यों ना उसे इसके अंदर लगा दो। और लेकिन गाइस यार इसके अंदर ट्रैक्टर का टायर ऐसे ही सीधा हम नहीं लगा सकते हैं, क्योंकि इसके जो टायर का साइज है ना वो ट्रैक्टर के टायर के साइज से बिल्कुल अलग होता है। इसीलिए हमने क्या किया, इसके अंदर ये सिंपल सा जुगाड़ लगा दिया। आप देख सकते हैं इसके ऊपर हमने वेल्डिंग करके जुगाड़ लगाया है, जिसकी मदद से अब ये उसके ऊपर लग जाएगा। तो चलो फटाफट से लगाते हैं इसे इसके अंदर। आप देख सकते हैं कि ये देखने में बिल्कुल नया टायर है और देखने में बिल्कुल मस्त लग रहा है। जेक लगाओ, जेक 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 लगाओ। अरे ये कौन सा जेक है? चलो फटाफट करते हैं टायर चेंज करते हैं इसका। गाइस तो आप देख सकते हैं कि हमने फाइनली ट्रैक्टर का टायर टेम्पो के अंदर लगा दिया है। जरा साइज देखो यार, कहाँ ये छोटा सा टायर और कहाँ ये इतना बड़ा मॉन्स्टर टायर। अबे सिंगल पे नहीं चलेगा, पलटी का जाएगा। अबे नहीं, अबे नहीं नहीं, अबे सिंगल पे नहीं चलेगा, पलटी का जाएगा। गाइस आप देख सकते हैं